हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू लेट्स लर्न विद ताहिर। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप भी टाइपिंग सीखना चाहते हैं, अगर आपने जेकेएसएसबी जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म फिल किया है, आप अपनी टाइपिंग जो है उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं या टाइपिंग सीखना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए जो है इंफॉर्मेटिव रहने वाली है। वीडियो को पूरा वॉच करें। अ, आप ज़रूरी नहीं है आपके पास लैपटॉप होगा तो आप जो है वो टाइपिंग सीखेंगे। आप अपने मोबाइल से भी टाइपिंग जो है वो सीख सकते हैं। आपके पास सिर्फ एक ओटीजी जो मोबाइल को सपोर्ट करती है वही होनी चाहिए और साथ में कीपैड होना चाहिए। तो अपने मोबाइल से भी आप जो है वो ओटीजी कीपैड कनेक्ट करके आप जो है वो टाइपिंग सीख सकते हैं। तो ऑनलाइन प्रैक्टिस करके सीख सकते हैं आप ईजिली। ऑनलाइन प्रैक्टिस करके जो है टाइपिंग सीख सकते हैं। जैसे मैंने एक ऑनलाइन वेबसाइट जो ओपन की हुई है जिसका नाम क्या है जी, typingtest.com। आपके पास वहाँ पर जेकेएसएसबी जब कराती है, टाइपिंग टेस्ट होता है, तो वहाँ पे उन्होंने एक सिस्टम, हर एक सिस्टम के ऊपर एक एप्लीकेशन होती है, उसमें आपको वो पैराग्राफ निकाल के देते हैं। तो यहाँ पे भी आप पैराग्राफ अपने हिसाब से चेंज करके रख सकते हो, मीडियम रख सकते हो, मॉडरेट लेवल का, इजी लेवल का भी रख सकते हो। ठीक है जी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनट लिखा हुआ है, यहाँ पे आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। मिनट 1 लिखा हुआ है, आप यहाँ से 10 मिनट 5 मिनट जितने भी हैं सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे 3 मिनट सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद ईजी टेक्स्ट है, यहाँ से आप अगर आप ईजी टेक्स्ट करना रखना चाहते हैं, मीडियम टेक्स्ट रखना चाहते हैं, हार्ड टेक्स्ट रखना चाहते हैं, इस तरीके से आप जो है अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पर मीडियम टेक्स्ट रख लेता हूँ। और यहाँ से स्टार्ट टेस्ट वाला जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से जो है वो जैसे हमने 3 मिनट सेलेक्ट किए हैं तो 3 मिनट टाइपिंग टेस्ट जो है वो इस तरीके से लोड होकर आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक हेयर का है, क्लिक टू स्टार्ट के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपके सामने ये पैराग्राफ आ चुका है। इस तरीके से आप जो है अपनी टाइपिंग लाइव जो है मैं आपको करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपनी टाइपिंग जो है वो उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं ऑनलाइन अपने मोबाइल से। ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं। मेरी भी टाइपिंग स्पीड जो है वो मैंने इसी तरीके से जो है वो इम्प्रूव की है। इस तरीके से आप कर सकते हैं ऑनलाइन, अपनी टाइपिंग जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो है वो लैपटॉप होगा तो आप टाइपिंग जो है वो सीख पाएंगे। ये लाइव डेमो है आपको, और ये कोई मुश्किल नहीं है, टाइपिंग सीखनी कोई मुश्किल नहीं है। स्टार्टिंग में आप जो है वो थोड़ा सा टाइम इसको दें और उसके बाद जो है वो ऑटोमेटिक आपके जो है टाइपिंग आपको आ जाएगी। सिर्फ आपको स्टार्टिंग में कुछ जो है वो 1 घंटा सुबह और 1 घंटा शाम देना है, तो आप जो है वो आराम से टाइपिंग सीख जाएंगे। ठीक है जी, ये लाइव डेमो आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा इसी तरीके से आपको पैराग्राफ वहाँ पर भी पूछा जाता है। मैंने खुद जो है वो 3-4 बार टाइपिंग क्वालिफाई की है। आपको जो भी डाउट होगा कोई वीडियो में, आप कमेंट सेक्शन में जो है पूछ सकते हैं। हमने 3 मिनट सेलेक्ट किए थे, यहाँ पे हमारे पास जो है वो 1 मिनट 13 सेकंड बाकी बचे हैं। आपको जो है क्या करना है, टाइमर को नहीं देखना है। आप वहाँ पे जब करोगे टाइपिंग तो टाइमर को नहीं देखना है। यहाँ पर चलो मैं आपको डेमो दे रहा हूँ तो दिखा रहा हूँ, तो इसमें तभी आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको टाइमर को नहीं देखना है। आप जितना आप टाइमर को देखोगे, आप बोलोगे टाइम कितना रह गया है, इससे आपको क्या होगा कि आपका टाइम जो है उस तरीके से वेस्ट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, एक और चीज़, वहाँ पर बच्चे काफ़ी सारे बच्चों को टाइपिंग आती है, उसके बावजूद भी बच्चे क्या हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं, तो वो अपनी टाइपिंग जो है वो फेल करके आ जाते हैं। अच्छे खासे बच्चे मैंने देखे हैं जो यहाँ पर जो है वो 50 मिनट निकालते हैं टाइपिंग स्पीड, और वहाँ पर जाके नर्वस होकर जो है वो टाइपिंग स्पीड जो है फेल करके आ जाते हैं। ऐसा नहीं करना है आपको। तो ये थी आपके पास लाइव डेमो। हमारा टाइमर भी जो है ख़त्म होने वाला है।
ये मॉडरेट लेवल का था, ये मैंने सिलेक्ट किया। इसमें नंबर भी हैं, लेटर भी हैं, कैपिटल लेटर भी हैं। इसी तरीके का आपको जो है वहाँ पे देखने को मिलेगा। ये एनालाइज हो रहा है हमारा टेस्ट। यहाँ पे देख सकते हैं आप 41 वार्ड जो है वो मैंने निकाले हैं टाइपिंग स्पीड और 99% एक्यूरेसी, और नेट स्पीड जो है वो 40 वाट है। ये नेट स्पीड जो है वो देखी जाती है, JKSSB जो है नेट स्पीड देखती है कि नेट स्पीड कितनी है। तो ये आपके 35 वाट पर मिनट होनी चाहिए। मैंने इजी जो है वो आराम से निकाली है, 40 वाट पर मिनट है मेरी नेट स्पीड। और एक्यूरेसी जो है आपकी 90% होनी चाहिए, तो ये मेरी 99% है, आप देख सकते हैं आपके सामने है। तो इस तरीके से आप अपनी जो टाइपिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं ऑनलाइन भी। इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप अपना फॉर्म फिल करें और टाइपिंग जो है वो 1-2 महीने के अंदर अंदर आप जो है वो सीख जाएंगे, अगर आप 1 घंटा सुबह और 1 घंटा शाम दे रहे हैं। वैसे भी JKSSB ने अभी जो है वो 2-3 मंथ लगेंगे JKSSB को टाइपिंग कंडक्ट कराते। सो इस वीडियो में बस आपको यही लाइव जो डेमो दिखाना था टाइपिंग टेस्ट का। आई होप कि वीडियो आपकी अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में।